books written by, you know, the Wayfarer or Dr. Dalton's diary, if you go through, lots of details are available, you know, how Baba was working with him while intoxicated. It's really very, very fascinating if you go through each and every instance of meeting the Lord intoxicated ones. How Baba was working with those people to effect what in the world? In fact, yeah, any work Baba did, it was having an effect in the world. In 1939, when Baba started his work, the Math work, basically his aim was at, you know, a whole upheaval of the world. The Second World War started in that year. Basically, during the Second World War, Baba was very intensely working with environmental people. So I was going through that book really. So it was very, very fascinating book. And Baba was in Bangalore, and he wanted to contact a one special mother. She was in Tamil Nadu. Yeah, he was in Nagapattinam or Trichinopoly in that area. Yeah, he was called Chatti Baba. Chatti Baba. Yeah. This particular mutt was very, very famous. In the sense, Baba wanted that fellow, that mutt, for doing his work. Baba, he sent Yaraj, you know, so many people, 5-6 people to, you know, look for this mutt. So they went for about 10 days, they visited Tamil Nadu, many places in Trichy, Nagapattinam, all those places, they inquired about this guy. Somehow they could not find Chatti Baba. And Baba said, now you come with me. So he took all the people once again to that Nagapattinam area. And that Baidul, he was there with Baba. He was very, very adept in, you know, identifying that God intoxicated people wherever they were. But this fellow also could not locate that particular person. So when Baba went, so Baidul was telling Baba, Baba, no, no, it's not possible for him to find, because this fellow is not there, I have already tried. But Baba said, you come with me, let's see. So Baba took all those people to Nagapattinam, and there Baba could find this fellow, Chatti Baba. And he was not coming to Baba at all. Very fierce, you know, character. All the time he was carrying a, you know, small chatti, called a pot. And, you know, he used to pour water in that, throw it away, again pour water, throw it away. That kind of attitude he was having. He was doing like that, continuously. So somehow if Baba wanted to bring him to Bangalore. So in Tamil Nadu, he took him to a hotel. He was taken to a hotel. When he saw Baba, you know, he became very docile. In the sense, you know, very... His complete, the nature changed when Baba was very close by. You know, really. And then Baba said that he wanted, you know, a lot, huge quantity of water for Vedi in the hotel itself. So people, all the people were looking at what Baba was doing. And the hotel, they brought a lot of water, and he started pouring water into that fellow. Then he became very calm, quiet, and yeah. Buckets full of water, buckets of the water. So much of water was thrown on his body. And Baba cleaned his body, bathed him, and ultimately he became very... Then he went along with him to Bangalore. So in Bangalore, Baba worked with that Chatti Baba, and the Second World War was going on. There was a war between Russia and Finland. Russia invaded Finland. In Germany also similar kind of thing was going on. The whole world was in turmoil. So Baba was working with all this mutt in Bangalore. That was the phase during the Second World War. So I will go through that and give you more glimpses on that. It's very, very nice to read. So if they were all the mental, he was in the sixth plane. Chatti Baba, he was in the sixth plane. A sixth plane mutt is a mental conscious mutt. Yeah. With him, he could do a lot of work. Similarly, that Muhammad, you know, Muhammad, he was there. He was in the third plane or fourth plane. Similarly, many other saints also, many other God-intoxicated people. Baba used to have a big ashram in Bangalore. So he was working with all these people during that World War. And what exactly he was doing, but there was an effect immediately. Something he was doing with the mutt, next day you will see in the newspaper that something was going on in that particular country. So like that. This was very, very interesting. So, Chatti Baba, for 200 बकेट पानी लगता था, अब 15
तो 20 बकेट मट्टी भी रखी जाती थी। वो नहाने के बाद वो मट्टी से भी स्नान करता था। उसका नाम ही चट्टी बाबा था। और उनकी कहानी ऐसी है, बाबा वेंट टू सिलोन, चट्टी बाबा भी थी। चट्टी बाबा उनके फ्यू डेज हो गए। एक दिन बाबा ने कहा कि और मस्त है सिक्स प्लेन, मस्त यानी कि वो जो खुदा अपने सामने देखता है हमेशा। तो चट्टी बाबा एक बंगलो लिया था उधर, एक बीच कैंडी करके एक कुछ पार्ट है उधर, तो वहां बाबा ने बंगलो लिया था। और चट्टी बाबा के अभी क्या हो गया, एक दिन चट्टी बाबा ऐसा एक आग बबूला हो गया। उसने क्या किया, सब मोड़ तोड़ चालू किया। ये वो सो फ्यूरियस, अभी वो मस्त है, उनको कुछ यानी कि प्यार को समझाना है उसको। उसको हम मार नहीं सकते थे या कुछ शिक्षा नहीं कर सकते थे। तो ये सब बाबा जन थे उधर बाबा मंडली, उनको चट्टी बाबा का सब रक्षा भी करना पड़ता था और चट्टी बाबा को संभाल के रखना था। अभी उधर कृष्णा करके एक बाबा का एक मंडली जन था, वो जी वॉज द नाइट वॉचमैन ऑल्सो, ही वॉज फ्रॉम केरला। तो जो कृष्णा है ना, वो सोचा कि उस दिन जिस दिन वो ये सब चालू हो रहा था चट्टी बाबा का तमाशा, तो कृष्णा सोचता था कि क्या है, बाबा सोए थे ऐसे, क्या खुदा है ये आदमी इतना तकलीफ देता है हमको, इतना आवाज करता है। बाबा अच्छी तरह से सोए है, कुछ बोलते नहीं, हम थोड़ा सा भी बात करते तो हमें इमीडिएटली डांटते हैं, ऐसा क्या करते हैं, वैसा क्या करते हैं, क्या ये तो इतना आदमी ये तमाशा कर रहा है, उसको कुछ नहीं बोलते। तो ऐसा जब सोचा तो बाबा ने अपनी आंख खोली, कृष्णा क्या चाह रहे नहीं बाबा ये देखो मैं कितना तमाशा कर रहा हूं, बहुत बड़ी, जब मैं सोता हूं तो वो काम करता है, जब वो सोता है तो मैं काम करता हूं। जो वर्ल्ड वॉर चालू था ना उसके बारे में ये रिमार्क, यानी कि जो मस्त लोग जो रहते हैं वो दे आर टेकिंग पार्ट इन ऑल दिस सिचुएशन। ऐसा ये जो दुनिया चलती है हम नहीं चलाते, वो चलाने वाला हाँ वो सब अलग रहते हैं लोग। जैसा कि बाबा एक दिन जयपुर में गए थे, तो जयपुर का जो राजवाड़ा था ना उधर बाबा और मेहरू मेरा मई वगैरह सब लोग एक ऐसे इसमें बैठे थे और वहां से एक प्रोसेशन जा रहा था। फिर बाबा ने अपना गाड़ी रुकाया और सब लोग प्रोसेशन देखते थे। तो फिर बाबा उधर एक पहाड़ था ऐसा छोटा सा टेकड़ी, तो बाबा तो उधर नजर गया तो एक नंगा आदमी वो टेकड़ी क्लाइम कर रहा था। तो बाबा ने हीरे से कहा कि हीरे व्हाट इज दिस, वो आदमी नंगा किधर जा रहा है, कौन है जरा देखो। गिरीश भाई गए उनके समझ में आया कि ये मस्त है। तो ये मस्त क्या है, तो कौन सा प्लेन वगैरह उनको अभी कुछ मालूम नहीं है। बाबा कहते थे बाद में ये बनाना प्लेन में है, ऐसा है वैसा है। तो फिर गिरीश भाई आ गए और बोले कि बाबा ये जो मस्त है ये, तो बाबा ने बोला दूसरे दिन की उसको अभी ढूंढो कहाँ जाता है क्या करता है मेरे पास लो। तो जो मस्त है ना वो हमेशा वो टेकड़े में ही रहता था, सुबह सुबह वो जो जयपुर में आता था उधर भिक्षा मांगता था, उसको कुछ मिठाई वगैरह मिलती थी, ऊपर जाके वो खाता था, ऊपर एक पानी का झरना था, वो झरने में पानी पी के एक देवर भी था उधर, वो फिर वापस जाते आता था। तो एक दिन गिरीश भाई ने उसका फैसला किया, गिरीश भाई गए वो देखा कि ऐसा सब मांग के खाता है उधर पानी पीता है, और उसके हाथ में एक ऐसा काठी थी, वो काठी को जो रैग्स है ना ऐसा, वो रैग्स ऐसा गुंडाल के ऐसा बंदूक जैसा चलाता ना एक सोल्जर ऐसा तो ऐसा यानी कि ऐसा कुछ तो भी एक्शन करते थे। तो गिरीश भाई ने देखा कि ये ऐसा क्यों करता है, उसके समझ में नहीं आया, एक तो नंगा आदमी मस्त है
ऐसा क्यों करता है? तो फिर उन्होंने बाबा को आके कहा कि बाबा दिस पर्सन इज डूइंग लाइक दिस, क्या है इसका मतलब? तो बाबा ने बोला वो जो वार चालू है ना इसमें उसका योगदान चालू है, वो जो वार जो है वो कंडक्ट कर रहा है। तो ये जो है ना उनकी जो कॉन्शियसनेस लेवल जो है वो डिफरेंट है। और ये चट्टी बाबा के बारे में भी ऐसा हो गया है, इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर सेकंड वर्ल्ड वॉर बाबा और चट्टी बाबा, यानी कि जहां कहा बाबा अभी मुझे याद नहीं कौन सा ठिकान, लेकिन एक दिन रात को चट्टी बाबा उठ गए और जोर जोर से चिल्लाना चालू किया। और क्या चिल्लाते थे वो? मेरा घर जल रहा है, मेरा घर जल रहा है, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। अभी बाबा ने सोचा सॉरी ये जो मंडली जन रात को जाग रहे थे और सोचे थे कि ये रात में इसका घर तो अच्छा है, कुछ नहीं हो गया, कहां भी फायर नहीं है, लेकिन एक चट्टी बाबा ऐसा क्यों कोक मार रहा है? अभी सबका नींद खराब हो गई, सब गुस्सा करने लगे, लेकिन क्या कर सकते हैं? मॉर्निंग में जब सब उठ गए बाबा के पास आए, बाबा चट्टी बाबा बहुत तकलीफ देता है, क्या हो गया? नहीं बाबा ये जो कह रहे थे कि मेरा घर जल रहा है, तो घर तो अच्छा है बाबा, कुछ भी जला नहीं, कुछ नहीं, लेकिन बहुत बम मारते थे, आप सोए थे। तो बाबा ने बोला हाँ बराबर उसका घर जल रहा है, बिकॉज इज द चीफ ऑफ फ्रांस, जो फ्रांस है ना उसका अधिकार सब फ्रांस में है, इज द कंट्रोलर ऑफ फ्रांस, और उधर सब कुछ फ्रांस जल रहा है इसलिए वो बम मारता है इधर। अभी वो जमाने में अपने जैसा अभी कंप्यूटर वगैरह नहीं थे, लेकिन आफ्टर फ्यू डेज न्यूज स्टार्टेड, जो उधर से न्यूज आने लगा और पेपर में छपने लगा कि फ्रांस में ऐसा जल रहा था, बॉम्बिंग हो रहा था, ये हो रहा था, और इसीलिए चट्टी बाबा ये कर रहे हैं। तो ऐसा है जो बियॉन्ड आवर इंटेलेक्ट, इसके लिए एक बाबा का बुक है वेफेरर, सॉरी डॉकिंस करके है बाबा का, उन्होंने वेफेरर करके बुक लिखा है। वेफेरर में मोर देन 700 मतों का ब्यौरा किया है, और वहां उधर कहा रहते थे वो, क्या करते थे, देर आर वेरियस का, यानी कि बहुत सारे मस्त, हर एक पेन में जो मस्त है वो सब मस्तों का ब्यौरा उधर मिलता है। दैट इज द रियल वर्क बुक, आप वो बुक पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि एक खाली मेहर बाबा ही ऐसा कर सकता है। मेहर बाबा के जो काम जो है मस्त वर्क मोर इम्पोर्टेंट, कि पूरा दुनिया का जो मस्त है बाबा, बाबा हिमालय तक गए थे, बाबा दिन में 50-50 माइल चलते थे, हिमालय जाते थे, उधर जाते थे, उधर जाते थे, क्यों? ये मस्त की खोज में। और बाबा कहते थे मस्त कौन है? ये मेरे लड़के हैं। वहां कुछ मस्तानी भी रहती थी, और बाबा ने क्या काम किया हमें समझ में नहीं आता, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि वो जो मस्त में आध्यात्मिक ऊर्जा रहती है, वो ऊर्जा बाबा ने उसका यूज फॉर द वेलफेयर ऑफ दिस वर्ल्ड किया है। इट्स अ मस्ट पर इन द लाइफ ऑफ अवतार, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। आप वो जो बुक है ना वेफेयर करके डॉकिंस ने लिखा है, बहुत अच्छा है। चलो